नमस्कार, अरुणाचल समाचार में आपका स्वागत है। मैं हंगरी शोभा। आई बुलेटिन में सबसे पहले देखते हैं मुख्य समाचार। केंद्रीय कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह और मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने ईटानगर में प्रशासनिक सुधारों पर दो दिन के क्षेत्रीय सम्मेलन का किया उद्घाटन। सम्मेलन में नागरिकों और सरकार को करीब लाने के लिए अपनाए जा रहे उपायों पर हो रही है चर्चा। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने राजभवन में राज्यपाल डॉक्टर बीडी मिश्रा से की मुलाकात। बैठक के दौरान अरुणाचल के लिए भारतीय प्रशासनिक सेवा के अलग कैडर, पेंशन मामलों और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने पर हुई चर्चा। विधायक दोर्जी वांगदी खर्मा ने वेस्ट कामेंग जिले में भूटान सीमा से लगे बालेमू में नए पुलिस चेक गेट का किया उद्घाटन। कहा, सीमावर्ती इलाकों के विकास और सुरक्षा कर्मियों के लिए जरूरी सुविधाओं के विस्तार से सीमा सुरक्षा और घुसपैठ पर काबू पाने में मिलेगी मदद। ईटानगर के नीति विहार स्थित बैंकेट हॉल में आज प्रशासनिक सुधारों पर दो दिन के क्षेत्रीय सम्मेलन की शुरुआत हुई। केंद्रीय कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह और अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने इस सम्मेलन का उद्घाटन किया। इस सम्मेलन में नागरिकों और सरकार को करीब लाने के लिए अपनाए जा रहे उपायों पर चर्चा हो रही है। भारत सरकार के प्रशासनिक सुधार एवं लोक शिकायत विभाग द्वारा आयोजित क्षेत्रीय सम्मेलन को संबोधित करते हुए केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में नॉर्थ ईस्ट के राज्य में कार्य संस्कृति में काफी सुधार हुआ है। उन्होंने कहा कि नॉर्थ ईस्ट में अब परियोजनाएं समय पर पूरी हो रही है और सेंट्रल फंड का 100% इस्तेमाल किया जा रहा है। So, and they go back and report, yes, we have been to Northeast. So I said, not Northeast, it's Arunachal. Because for the constraints of connectivity and other constraints, even there's a subconscious tendency to avoid. So wahi se khata pura ho jata hai. I'm glad, I think by the time we hold a conference like this, next time that will not be the constraint because the airport is going to become functional very soon. Most of these states have a problem with the grievance cell. They are not able to manage it. They don't have the expertise to do so. And the citizens also keep complaining. They keep trolling you on the social media. So when we connect you with the central CP gram, half of your responsibility gets shifted over. And then the timeline is also followed because earlier the timeline was 60 days. Last year it was reduced to 45 days. 2 weeks back it has been reduced to 30 days. And then we have also improvised it, which I'm sure from the point of view of Northeast would make a lot of significance. Earlier on, we used to achieve a disposal of more than 95% every week. But still, the complainant would still complain. Because what happens is that in English language, no two words have the same meaning. Disposal does not mean addressing the aspiration. So somebody would file a grievance, they look here, my case was considered for empanel, I was dropped. So and so was taken up, I should have been taken up. Now what does the grievance cell do? It sends the complaint to the DOPT or the cabinet secretary, takes the reply back, which says that due process was followed, so and so officer was not taken up. So the grievance cell job is over, but the officer is not satisfied. So now, in order to overcome that, just to share that information with you, because I thought we have to actually look up to that also, because when you talk of futuristic way of working. In the West, now you have something called happiness index. I'm still not able to understand what it means. I'm still trying to understand. So they have tried to institutionalize that also, happiness index. So now we have started that after disposing of the complaint, we have set up a help desk kind of an arrangement. An individual literally calls up the complainant, tries to counsel him, tries to guide him also in future. And the complainant still has the right to file an appeal to the higher officer. And till the appeal is in process, his complaint is not taken as disposed of. So we have tried to adopt a human, we have tried to
कन्वर्ज ह्यूमन अप्रोच इन टू टेक्नोलॉजी सो दैट टेक्नोलॉजी डज नॉट रिमेन टेक्नोलॉजी अलोन एंड टुमारो व्हेन वी हैव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वी मस्ट ट्राई टू मेक श्योर दैट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डज नॉट एक्ट आर्टिफिशियली। प्रशासनिक सुधारों पर दो दिन के क्षेत्रीय सम्मेलन को संबोधित करते हुए अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने आज कहा कि राज्य में कनेक्टिविटी को बेहतर बनाने सहित कई अन्य मोर्चों पर ठोस कदम उठाए गए हैं। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार के विभिन्न स्तरों पर ई ऑफिस की व्यवस्था शुरू करने की प्रक्रिया चल रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सिविल सेवा के अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए उत्तराखंड के मसूरी स्थित लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी में विशेष व्यवस्था की गई है। साहब ने कहा कि ही इज कमिंग हियर फॉर द फर्स्ट टाइम इन लास्ट 34 इयर्स, तो आपने 34 इयर्स तब तो अरुणाचल को देखे बिना आपने कैसे जी लिया? आई वाज जस्ट वंडरिंग। अरुणाचल इज सच ए ब्यूटीफुल स्टेट एंड आल्सो इट इज द लार्जेस्ट स्टेट ऑफ एंटायर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट। वी आर सराउंडेड बाय 3 इंटरनेशनल बाउंड्रीज दैट वी ऑल नो, भूटान, टिबेट, चाइना एंड म्यांमार। और हमारा यहाँ का जो टोपोग्राफी जो है काफ़ी चैलेंजिंग है। डॉक्टर जितेंद्र साहब ने राइटली हैज मेंशन कि अरुणाचल इज द नॉर्थ ईस्ट ऑफ नॉर्थ ईस्ट, नॉर्दर्न मोस्ट स्टेट विद इन द नॉर्थ ईस्ट एंड ऑल्सो ईस्टर्न मोस्ट स्टेट इन द नॉर्थ ईस्ट। सो द चैलेंजेस विच वी हैव राइट नाउ इन अरुणाचल प्रदेश वो दूसरा राज्य के साथ में उतना हम लोग कंपेयर कर नहीं पाएगा। इसलिए पॉलिसी इंटरवेंशंस में भी मैं हमेशा बोलते आया हूँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में कि हमारा यहाँ के जो कंडीशंस है दैट इज वेरी डिफरेंट, इट कॉन्ट बी यू नो कंसिडर्ड एट पार विद अदर रेस्ट ऑफ द कंट्री। To some very extent, government of India has been very flexible in helping out Arunachal Pradesh in lot many sectors. इसलिए हमारा यहाँ में सर अभी पिछले 8 साल का जो कहानी था बिल्कुल अलग था। अभी जो कहानी है इस न्यू चैप्टर विच हैज़ बिन रिटन बाय मिस्टर नरेंद्र मोदी ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब के वजह से। ऑनरेबल MOS साहब जितेंद्र साहब हैज़ मेंशन रिगार्डिंग कनेक्टिविटी। कनेक्टिविटी में अरुणाचल प्रदेश वी हैव ट्रांसफॉर्म्ड अ लॉट। इट इज़ जस्ट अ मैटर ऑफ फ्यू डेज ओनली, अभी हमारा ईटानगर का जो सबसे बड़ा एयरपोर्ट वो अभी कम्प्लीट हो चुका है। वी आर जस्ट वेटिंग फॉर द लाइसेंसिंग पार्ट फ्रॉम द DGCA। सो नेक्स्ट टाइम आप जितने भी जो सीनियर ऑफिसर्स जो बाहर दूसरे स्टेट से आए हैं, सो नेक्स्ट टाइम जब आप लोग ईटानगर विजिट करोगे तो यू विल कम एंड लैंड इन आवर डायरेक्ट फ्लाइट सर्विस, नॉट कमिंग बाई रोड और बाई ट्रेन। वी आर इन ए पोजिशन इंक्लूडिंग ऑल ऑफ यू, आप लोग रिस्पेक्टिव सेक्रेटरी कमिश्नर्स है अलग अलग कैपेसिटी में है, इंक्लूडिंग माई सेल्फ एज चीफ मिनिस्टर, अपना डॉक्टर जितेंद्र साहब एज MOS, तो हम लोग अभी इस कैपेसिटी में है कि दैट यू नो वी कैन मेक थिंग्स हैपन, वी कैन मेक थिंग्स चेंज। तो बाद में जाके वेन आई रिटायर वेन फ्रॉम पोलिटिकल साइड एंड वेन यू ऑल विल रिटायर वन फाइन डे, तो वहाँ जाके फिर जाके आप ये नहीं बोलना चाहिए कि ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ। तो मेरा सवाल वही रहेगा कि आप जो कुर्सी में था आपने क्या किया? मैं अपना आपको क्वेश्चन पूछता हूँ कि आई हैव टू शो द पॉलिटिकल विल। रिटायरमेंट का बाद में तो आपके पास में विल तो होगा बट एट दैट टाइम यू डोंट हैव पावर। सो व्हेन यू आर इन पावर यू हैव टू एक्सरसाइज दैट विल, जो पॉलिटिकल विल हो, ब्यूरोक्रेटिक जो विल पावर जो है, जो कुर्सी में है तो एकदम देश का हित में, राज्य का हित में, हम सबको एज टीम इंडिया, अपना राज्य में बताऊं तो एस टीम अरुणाचल, हम लोग कई सालों से चल के हम लोग ने रिफॉर्म्स काफ़ी लेके आया है। सो रिसेंटली आई हैड एन यू नो इंटरेक्शन विद द Phase 4 ट्रेनीज एंड ऑल्सो द Phase 1 ट्रेनीज इन लबासना। सो मिनिस्टर साहब, जैसे मैंने हाथ खड़ा किया, इनफैक्ट ये टॉपिक को हम आजकल रेज करना छोड़ दिया क्योंकि बहुत साल से मैं 5-6 साल से रेज कर रहा हूँ मगर उतना आगे नहीं बढ़ रहा है। तो मैं सोचा कि जो चीज़ नहीं हो रहा है उसको बार बार बोल के क्या फ़ायदा, एग्जिस्टिंग सिस्टम में ही हमको लेट्स सेल थ्रू। सो आई हैव मैंने लबासना को अप्रोच किया, हमारा जो स्टेट का जो डिफिकल्टीज़ को देते हुए, एंड डायरेक्टर लबासना एंड पूरा एकेडमिक्स देवर काइंड इनफ टू डिज़ाइन अ स्पेशल कोर्स फॉर अरुणाचल प्रदेश अपना स्टेट ऑफिसर्स के लिए। सो लास्ट ईयर वी हैव स्टार्टेड दिस कोर्स एंड दिस इज द फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड कि लबासना में एक स्टेट का जो अपना यहाँ के जो सर्विस जो स्टेट का सर्विस ऑफिसर्स को वहाँ ट्रेन करते हैं। सो दिस टाइम मैं अपना चीफ सेक्रेटरी और अपना डोनर सेक्रेटरी हम लोग ने सर वहाँ पे एक नया कोर्स भी वहाँ पे लॉन्च किया है। इस बार अभी हम लोग का सेकेंड बैच का वहाँ पे ट्रेनिंग होगा, एक कोर्स प्लानर वहाँ पे हम लोग ने रिलीज़ किया है जिसमें अभी कोर्स टेन्योर भी थोड़ा सा एक्सटेंशन हो गया। सो कहने का मतलब वी ऑल शुड वर्क एज एन टीम,
ये देश सिर्फ डीसीएम साहब ने केंद्रीय कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह आज राजभवन ईटानगर में राज्यपाल डॉक्टर बीडी मिश्रा से मुलाकात की। बैठक के दौरान ईटानगर में प्रशासनिक सुधारों पर आयोजित हो रहे सम्मेलन पर चर्चा हुई। राज्यपाल ने केंद्रीय मंत्री से अरुणाचल प्रदेश में नियुक्त होने वाले IAS और IPS अधिकारियों का कार्यकाल कम से कम 5 साल करने और अरुणाचल के लिए भारतीय प्रशासनिक सेवा का अलग कैडर बनाने का आग्रह किया। राज्यपाल ने राज्य में विज्ञान और प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए विशेष सहायता देने का अनुरोध किया। राज्यपाल ने पेंशन मामलों के त्वरित निपटारे के लिए सरकार के प्रयासों की भी चर्चा की। गुवाहाटी हाईकोर्ट की ईटानगर स्थायी बेंच के न्यायमूर्ति अचिंत्य मल्ला बुजोर बरुआ और न्यायमूर्ति देवाशीष बरुआ ने बुधवार को राजभवन ईटानगर में राज्यपाल डॉक्टर बीडी मिश्रा से मुलाकात की। बैठक के दौरान बेंच में लंबित मुकदमों और उसके त्वरित निपटारे पर चर्चा हुई। लोअर दिबांग वैली जिला उपायुक्त कार्यालय रोइंग में ई प्रगति की मासिक बैठक हुई। जिला उपायुक्त सौम्या सौरभ की अध्यक्षता में आयोजित इस बैठक में सभी विभागों के प्रमुखों ने हिस्सा लिया। बैठक के दौरान सभी परियोजनाओं और योजनाओं की समीक्षा की गई और लंबित परियोजनाओं को गुणवत्ता के साथ जल्द पूरा करने पर जोर दिया गया। विधायक दोरजी वांगदी खरमा ने वेस्ट कामेंग जिले में भूटान सीमा से लगे बालेमू में नए पुलिस चेक गेट का उद्घाटन किया। इस चेक पोस्ट से प्रभावी तरीके से सुरक्षा व्यवस्था और घुसपैठ पर काबू पाने में मदद मिलेगी। श्री खरमा ने कहा कि राज्य सरकार सीमावर्ती इलाकों के विकास और सुरक्षा कर्मियों के लिए जरूरी सुविधाओं के विस्तार को प्राथमिकता दे रही है। केंद्रीय पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्री जी किशन रेड्डी ने ईस्ट सियांग जिले के बोडक का वीडियो शेयर करते हुए कहा है कि अरुणाचल सहित पूर्वोत्तर राज्य में पर्यटन की अपार संभावनाएं हैं। उन्होंने लोगों से देखो अपना देश की थीम पर देशभर के पर्यटन स्थलों का भ्रमण करने और स्थानीय संस्कृति से रूबरू होने का आह्वान किया है। मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने कहा है कि ईटानगर राजधानी क्षेत्र में सेक्टर मार्गों को सीसी पेवमेंट रोड में विकसित किया जा रहा है। अपने एक ट्वीट में श्री खांडू ने कहा कि सरकार त्वरित गति से नागरिक सुविधाओं का विकास कर रही है। ईस्ट सियांग जिले के पासीघाट ब्लॉक में अपर प्राइमरी स्कूल लेवल खेल प्रतियोगिता चल रही है। इस 3 दिवसीय स्पोर्ट्स मीट का उद्घाटन डिप्यूटी डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन ओदुक तबिंग ने किया। उन्होंने कहा कि स्कूल स्तर पर खेलों को बढ़ावा देने के लिए प्राइमरी से लेकर मिडिल स्कूल स्तर पर हर साल खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि प्रतिभाशाली खिलाड़ियों की कम उम्र में पहचान कर उन्हें समय पर प्रशिक्षण उपलब्ध कराना खेल आयोजनों का मुख्य उद्देश्य है। जो है ये ब्लॉक लेवल पासीघाट ब्लॉक लेवल का है। इसमें आउट ऑफ 27 स्कूल से पासीघाट ब्लॉक में आउट ऑफ 27 स्कूल 21 स्कूल जो है पार्टिसिपेट कर रही है। गवर्नमेंट अपर प्राइमरी स्कूल लगभग स्टूडेंट जो पार्टिसिपेट किया है आपको टीम गेम इंडिविजुअल लेकर 600 स्टूडेंट्स पार्टिसिपेशन ले रहे हैं। इस पर धीरे धीरे हम लोग एक स्कीम बनाया है CMSS के अंदर में कोई नहीं आएंगे प्लीज। वहाँ पे हम लोग का डिस्ट्रिक्ट लेवल बोर्ड होता है MLA लोग से रिक्वेस्ट करके। राज्य के गैर सरकारी संगठन ड्रीम फॉर यूनाइटेड अरुणाचल ने ईटानगर के सिंकी पार्क में स्थित दीपक नवम लिविंग होम में रह रहे बेसहारा लोगों के लिए सिलाई मशीन प्रदान किया और महिलाओं को 2 दिन का टेलरिंग का प्रशिक्षण दिया। इसका उद्देश्य महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने और उनके आत्मविश्वास को बढ़ाना है। हम आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं कि हम 2 दिन का प्रोग्राम रखा था स्विंग वर्कशॉप इनिशिएट बाय दुआ ड्रीम फॉर यूनाइटेड अरुणाचल। तो मेरा ये स्विंग वर्कशॉप का मेरा ऑर्गेनाइज करने का रीज़न ये है कि नाबम दीपक लिविंग होम में
है कुछ कुछ लोग जो 900 लोग जो है कपड़ा डोनेशन करते हैं, उसमें से कुछ कपड़ा लोग जो फटाफट ऐसे कुछ कुछ होता है। तो मेरा मेन टारगेट ये है कि मेन मोटिव ये। अपर सुबनसिरी जिले के दापोरिजो में स्थानीय विधायक तानिया सोकी ने कराटे क्लब का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि कराटे का प्रशिक्षण आत्मरक्षा में सहायक है। श्री सोकी ने युवाओं से खेलकूद की गतिविधियों में भाग लेने और सामाजिक कार्यों में योगदान देने का आह्वान किया। जो इंडिपेंडेंस डे मनाया, जो 75 इयर्स 1947 में इंडिपेंडेंस लेके आज कल का जो हम लोग 75 इयर्स हो गया इंडिपेंडेंस में, उसमें भी अहिंसा से मना देश जो है इंडिपेंडेंट हासिल किया। अरुणाचल समाचार के आज के अंक में इतना ही। जाने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि कोविड-19 के दिशा निर्देशों का पालन करें, हमेशा मास्क लगाएं, बार बार हाथ धोएं और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को मानें। कोरोना महामारी से बचाव के लिए आपका वैक्सीन लगवाना भी जरूरी है। अगर आप वैक्सीन लगवाने के पात्र हैं तो जरूर लगवाएं। हम कल फिर हाजिर होंगे अरुणाचल और देश दुनिया की खबरों के साथ। चलते चलते आपको बता दें कि आप अरुणाचल समाचार हमारे यूट्यूब चैनल DD News अरुणाचल पर भी देख सकते हैं। देखते रहिए अरुण प्रभा। नमस्कार।